Hello, I'm Dr. Sayeda Rukshida. I'm a psychiatrist and I'm based here in Mumbai, India. Welcome to Stars Meet Heroes. This is a special initiative that we've come up with to honor our young resident doctors who are shouldering the entire health burden of our nation in this pandemic. They're away from their friends and their families, and we're really hoping they don't burn out. And we hope that we can bring a smile to their face by this small series that we have. At this point, I would like to introduce you guys to our heroes. Let's meet our heroes. Who do we have first? Hi. Hi, ma'am. Hello. Hi, I'm Dr. Shaina. Okay. Shaina, go ahead. Can you hear us? Yes. Yes, ma'am. I'm an aesthetist and I'm working currently in Satapathy Hospital in Mumbai suburban Kandivali. And at present, I am in quarantine for 7 days after my completion of my duty of 7 days of COVID ICU. All right, wonderful. Who do we have next? Hello, everybody. My name is Adesh Tolanki. I'm a general surgeon. I'm currently working in one of the overloaded government hospitals in Mumbai, KM Hospital. Okay. I was told that I'm supposed to say something funny or something random as a part of my introduction, but nothing. I could think of nothing except wanting to be a part of Takeshi Castle with Mr. Javed Jafri. I hope he hears me. Anyway, moving on. All right. Who do we have next? Hi ma'am. Hi Javed sir. This is Sharad Auchar. I'm from Sion Hospital doing my MD medicine, third year. Recently I had COVID. जिसके लिए मैं 15 दिन अभी एडमिट था एंड रिसेंटली आई हैव बीन डिस्चार्ज यस्टरडे ओनली एंड नाउ आई एम इन क्वारंटाइन फॉर 14 डेज सो ओके गुड टू हैव यू हियर और कौन है भाई हमारे साथ आज हाय एवरीवन दिस इज डॉक्टर अक्षय यादव आई एम फ्रॉम साइन हॉस्पिटल वन ऑफ द एपिसेंटर्स इन मुंबई सो आई एम इन आई एम जूनियर रेसिडेंट इन द डिपार्टमेंट ऑफ एनेस्थीसियोलॉजी Apart from this, I am a National Joint Secretary in IMA-JDN. I am a President of Students Wing Bioethics Unit, UNESCO Chair in Bioethics IFA. And I am also in MART of SIAN, General Secretary. तुम तो बड़ी खूब चीज़ देखे। अच्छा, और कौन है भाई हमारे साथ? Hello everyone, my name is Dr. Disha Pandurangi. I am a Junior Resident in the Department of Psychiatry at Nair Hospital. I am currently on duty and I have been posted in the COVID positive ward. I love painting, I love shopping, I love dancing, I'm full of drama. And somebody said that Takeshi's Castle has been like my childhood and I wanted to greet Javed Jafri sir by saying Ganpani Ma. That's it. Yay, another psychiatrist. I love that. All right. और कौन है भाई यहाँ पर हमारे साथ? Hello everyone. This is Sagar Punjabi, third year medicine resident in Nair Hospital. My hobbies include reading, swimming, badminton, games, and currently I'm in quarantine period, so I'm chilling. All right. You deserve the chilling. Who else is there? Who do we have? Hello everyone, this is Dr. Angad. I am a gynec resident in KM Hospital, which along with Adesh is the epicenter for COVID. I did my duty in 7 days for a month, after which I was quarantined, and I got back to my work to delivering babies back in KM Hospital. Lovely. We have one more person, I think. Hello everybody, this is Dr. Mehak Agarwal. I am a budding radiologist working in, yes, second most, if not the first, busiest hospitals of Mumbai, Sion Hospital, in the middle of Dharavi. And I really, really, I love dancing, I love singing. So apart from Takeshi's Castle, I think we're forgetting one amazing, amazing show of Mr. Javed, sir, that is Boogie Woogie. That has been my childhood. So thank you so much for being with us. On behalf of the entire medical fraternity and all our families, it takes great pleasure and honor to introduce Mr. Javed Jafri. He's an entertainer extraordinaire. He's been such a household name for all of us.
and he's so amazing. He was the first star to say yes to, for our series, and he didn't take even a second to think about it. And drum rolls, please. Here's Mr. Javed Jafri. Hey, guys. How are you guys? Hi, everyone. Hi, sir. How are you? Hi. Good to see you. Good to meet you all, guys, man. Yeah. It's very nice to see you. Yeah, you can hear me? Okay. Yes, sir. Yes, sir. Okay. Good. Yes. बस अच्छा यार आप लोग में से क्वारंटीन में कितने दो तीन लोग हैं ना अभी क्वारंटीन में yes, sir. हाँ वो तो है इनको है अच्छा ही ना इज देयर ऑन क्वारंटीन yes, yes. But great यार आप लोग जो मैं देख रहा हूँ मेरे भी दोस्त हैं डॉक्टर हैं एक और वो उनको हार्ट का प्रॉब्लम हो गया था एंड ही हैड टू गो बेड नहीं मिला हालांकि खुद डॉक्टर हैं और वो मेन वो जो भिंडी बाजार का एरिया है हमारा उस एरिया में हालांकि कहीं भी खोल सकते हैं बट ही चोज टू बी देयर क्योंकि वहां पे मतलब वही होता ना कि जो सर्विस के भाई खिदमत करनी है तो वो जो वहां के आसपास के लोग जो इतना अफोर्ड नहीं कर पाते हैं तो ही हैज बीन देयर फॉर लाइक 25-30 इयर्स प्लस सन इज बट ही गॉट दिस एंड उनको फिर जगह नहीं मिली फाइनली भाटी हॉस्पिटल जाना पड़ा बट यू नो इट वॉज अ देयर वॉज अ प्रॉब्लम ऑन दिस होल बेड फ्रंट एंड देन यू हैव टू You know, and the system still in the middle of all this, the sadly, and the doctor, it's not only doctor, it's the organization, the hospital, ke, idhar paisa do, idhar khilao, idhar itna deposit do, ye sab, ye jo chalta hai na, and then I see the doctors actually risking their lives by, you know, kya, lage hue hain bhai apne kaam mein, I mean, we all know the danger of infection, how high it is. But wohi hai ke, you know, the system somewhere has to correct itself. So hopefully, yeah, things can be better. But great to meet you all guys and you know, looking happy. Good. Thank you. We're happy, especially after looking at you and your new look. Ah, yes, sir. ये lockdown में दाढ़ी उगा दी मैंने उगने तो जलने दो यार तुमने तेल वेल सर में तेल लगाया था तो मैंने इसको बांध दिया हाँ Thank you so much. Rukshida, are you going to be moderating it or what? No, it's all on you. So there's no pressure, but you need to get in touch with these guys, and these guys will get in touch with you, and that's it. I'm just going to be like a silent spectator here. Okay, you're going to observe the psychiatrist in you will observe all this. Okay, fine. Yes. But I don't give unsolicited diagnosis, so you guys are perfectly fine. Don't worry about it. बैठ के अपना बैठ के नोट सोट लिख रहे हैं अच्छा ये है वो एसेंशियल पार्ट ब्लैकमेलिंग यू थ्रू लाइक ईमेल्स एंड सेइंग आई नो दिस अबाउट यू एंड आई नो दैट अबाउट यू सो अ लॉट ऑफ पीपल सेड दैट दे लाइक टू डांस आई वाज जस्ट वंडरिंग व्हिच इज योर फेवरेट म्यूजिक टू डांस ऑन अ फेवरेट सॉन्ग और अ फेवरेट म्यूजिक जो भी यार वो तो डांस तो किसी भी चीज पे कर सकते हैं We can do a legim also, you know, like dumpad legim sale zora. हाँ, वो किसी की dance is not restricted to music. किसी चीज़ पे वो अंदर से होता है. You don't have to learn dance. You know, वो किसान भी खेत में dance करता है. And you love watching him because he's अंदर से निकलता है वो dance. जो अंदर से निकलता है वो एक आपके अंदर की खुशी है या आपके अंदर का joy है. वो दिखता है and that's contagious. So वो, I think that is the real sense of a dance which उसको देख के आपके मन में होता है कि आप भी डांस इट्स नॉट नेसेसरी कि वो ट्रेन डांसर हो व्हाटएवर अपार्ट फ्रॉम डांसिंग और एक्टिंग हैव यू समथिंग एल्स अपार्ट फ्रॉम डांसिंग एंड एक्टिंग मैं कहां देखो यार मैं आई एम एन एंटरटेनर सो लाइक एनी फॉर्म चाहे वो कोई गाना गा दिया या रैप कर दिया मुंबई या आपने वॉइस ओवर कर दिया डिज्नी के वॉइस ओवर्स किए मैंने मिकी माउस किया है डॉन करना डक टेल स्पिन आई डोंट नो सम ऑफ यू इन योर चाइल्डहुड मस्ट हैव वॉच्ड टेल स्पिन या समथिंग यस यस डेफिनेटली या उसमें शेर खान था एंड या सो आई डिड दैट फिर आई रोट द स्क्रिप्ट फॉर हिंदी फॉर जंगल बुक 2 वो फिल्म आई थी एंड द इनक्रेडिबल्स जो शाहरुख ने भी डब की थी मैंने भी डब की थी एंड या बाकी तो बोगी वोगी था इतने साल चला 17 साल चला ताकेशी चला फिल्में की तो इन दिस फील्ड ऑफ एंटरटेनमेंट स्टेज थिएटर भी किया थोड़ा टेलीविजन तो आई थिंक माई मेन थिंग इज लाइक आई एम एन एंटरटेनर एंड आई लाइक टू बी इन एनी फॉर्म इफ आई कैन एंटरटेन
And at the same time, you have your voice. If you want to say something also, you should use your voice to raise something or an issue if you want to. I think it's important. But aap logo ka kya hai? Abhi Mumbai ka jo situation hai, suddenly spike ho gaya, kuch 2000 case ho gaye. You all must be reading about it and you all know about it. So, you know, how do you all look at this? Some people say we are not equipped, we are not prepared. I don't know, because you're a doctor, let's hear it from the horse's mouth. Okay. How do you all feel about it? Abhi condition aisa hai ki, like in every hospital it's overworked and our equipments or resources are provided, those are less for our population. So Dharavi ka population almost it's about 8 lakh in 2 square kilometers. So as I work in Sion Hospital, so main wahan pe dekhta hu, so even EMS mein har time 40 to 45 patients are waiting in the year for admission, and we open new wards 3 to 4 days mein hum open kar rahe the new corona wards, and those wards used to fill within 4 to 6 hours. So 4 to 6 hours mein 30 to 40 admissions aise itna high rate pe hota tha. So there are so many patients, resources government bhi provide kar rahi hai, jaise hame lagte hai, hum seniors ko batate hai, and seniors are also everyone is working 24/7, and all organizations, NGOs, everyone is providing everything they can, and resources wagaira sab provide ho rahe, but the population, looking at population, anything will be less. But halanki hamara hum dekha jaye to international level mein ab hum abhi filhal kuch dinon mein hum kafi aage badh gaye cases jahan tak taluk hai rakhta hai, pehle to low tha. और आप लोगों को लगता है कि जो ये लॉकडाउन उठेगा तो एकदम से एकदम एक स्पाइक हो जाएगा? यस सर, दैट इज अ पॉसिबिलिटी. इट इज अ पॉसिबिलिटी, बट सर एक्चुअली एक बहुत ही डिप्रेसिंग सिचुएशन है. आई थिंक थोड़ा सा एनलाइटन करो आप प्लीज, आपकी कॉमेडी से एक फेवरेट डायलॉग प्लीज अगर आप बोल सके तो. अरे फेवरेट डायलॉग मेरे कहाँ होते थे, हम तो डायलॉग मेरे को कम ही देते थे लोग. कोई मिमिक्री सर, मिमिक्री सर, यू आर सो स्मार्ट, सम मिमिक्री, सो प्राउड, मानो दैट्स मानो फ्रॉम धमाल. या सम डायलॉग फ्रॉम धमाल. Yeah, but we should more like you know, conversation करते हैं तो अच्छा रहता है. ओके, मिमिक्री कर रहे हैं, you know, fine, you know, like I don't that trust the Indians. Sir, which was your favorite character you have played till now? दो तीन है. एक तो definitely वो exactly वाला था, मानव का character है, और एक मैंने film की थी, वो चली नहीं थी film, बहुत पागल film थी, उसका नाम था Boom. उसमें मेरा एक character था Boom Shankar, उसमें बच्चन साहब थे, जैकी श्रॉफ, गुलशन ग्रोवर, कैटरीना कैफ, नई नई आई थी, first film थी कैटरीना की, एंड मधु सबरे थी, तो पागल फिल्म थी, फैजाद उस्ताद ने बनाई थी, और आई थिंक दैट कैरेक्टर वाज प्रीटी मैड. फिर एक फिल्म की थी मैंने जजंत्रम ममंत्रम, वो भी मजे की थी. आई थिंक आप लोग क्या 28-29 साल के हो गए सर बेसिकली? मतलब अराउंड फिर आप लोग, मतलब फॉर एग्जाम्पल जजंत्रम ममंत्रम आई थी 2001, वो आप लोगों के बचपन में वो सब, तकेशी भी आपका बचपन है, बुगी भी आपका बचपन है, या तो गुड, या तो वो कनेक्शन रहता है सही. बुगी बुगी का नेक्स्ट एपिसोड आने. अरे यार पता नहीं, हम तो चाहते हैं बहुत कुछ करना, बट हो सकता है अभी हम कुछ वेब पे ट्राई करें, यू नो, बिकॉज अब वो टेलीविजन चैनल्स का वो अपना अपना एक अलग, they have got their own groups now and they've got their own policies, so abhi is difficult to come on a television thing because apne apna sab jam chuke hain on different channels, aur hamare hi idea ko leke sab aage badhe basically dekha jaye to look at sare jo hum gogi mein sab kuch kar gaya tha, bacche the, mummy thi, groups the, children, adults, jo sab jitne categories thi, wo ek category jo hamari hoti thi usko leke abhi pure pure show ban gaye. So yeah, but it's good. Yeah, but it's good to see that talent को मौका मिलता है. आप लोगों ने कभी कोई किया था बचपन में competition में part वाला लिया था क्या? School में लिया था sir. अच्छा school में. Okay. School में ही. Even during 2G time, I had taken part in street play. अच्छा okay. Okay.
Sir, I had a question for you. I wanted to ask you whether you like voicing, I mean doing voiceover, or do you like acting more? ये मोर लेस की बात नहीं है जैसे लेकिन ऑब्वियसली वॉइस ओवर एक अलग मजा होता है बट वॉइस ओवर अगर इंटरेस्टिंग शो हो इंटरेस्टिंग चीज हो देन यू एंजॉय द वॉइस ओवर अगर थकी सी काजल तो एकदम पागल शो था उसको किसी को पता नहीं क्या हो रहा है अभी तो मुझे पता नहीं कि क्या होता था एंड में क्या होता तो मैं तो कॉमेंट्री में बोल भी देता था क्या हो रहा है भाई ये कहाँ कहाँ चला कौन है ये क्या कर रहा है मैं तो टाइटल भी पढ़ देता था कभी कभी ऐसे टाइम पास करने के लिए तो वो बहुत पागल शो था I think one of the maddest shows I've seen. Also, because वो इतना पागलपन थी उसमें थी तो उसको commentary करना भी मजा आता था उसमें. Yeah, that was fun. But like I said, acting अलग होती है. आप like you become someone else. फिर आप वो नहीं है. आप एक और character बन गए हैं. आप उसकी तरह सोच रहे हैं, उसकी तरह चल रहे हैं, उसकी तरह बोल रहे हैं. तो एक different उसमें एक अलग मजा होता है. और अभी लॉकडाउन में आपका टाइम कैसे निकलता है अरे यार एक्चुअली स्पीकिंग अभी एक महीना तुम्हारा रमजान निकल गया अब तो रमजान में तो पूरा थोड़ा चेंज हो गया था ऊपर नीचे क्योंकि हम सुबह सोते थे 6 बजे तो फिर उठ जाते थे अबाउट 1 o'clock 12:31 एंड देन घर पे जो भी है मोर इट वॉज मोर स्पिरिचुअल रमजान पार्ट ऑफ इट बिकॉज मोर इंट्रोस्पेक्शन योर रीडिंग योर प्रेइंग योर You know, तो आपका एक वो इट्स अ होल क्लेंजिंग पीरियड अच्छा है वो उसमें एक और बिकॉज आपको नॉर्मल वक्त में रमजान आपको बिकॉज आप काम भी कर रहे हैं तो इतना फोकस मिलता नहीं है थोड़ा मिलता है रात में बट यहाँ पे बिकॉज हम घर पे थे तो पूरा फोकस मिल जाता है तो इंट्रोस्पेक्शन करने के लिए अपने आप में सोचने के लिए क्या हो रहा है बाकी जब रमजान से पहले यहाँ थे बेसिकली बुक्स पढ़ ली कुछ शोज देख लिए मैंने दो तीन रमजान से पहले दो एक पेपर है एक शो देखा मैंने पहले कभी देखा नहीं था वो गेम ऑफ थ्रोन्स का उसको मैंने 6 दिन में पूरे 8 सीजन खत्म कर दिया बिंज वॉचिंग हाँ मतलब वो बिंज वॉचिंग का हद होता है बिंज वॉचिंग की भी बिंज हो गई हाँ तो वो मैंने देखा फिर एक और अच्छा शो देखा मैंने बहुत अच्छा था वो मुझे लगा दिस इज अस I don't know, आपने से किसी ने देखा है क्या उसको नाम सुना बहुत अच्छा है हॉटस्टार पे है वो फैमिली का शो है नो वायलेंस नो सेक्स नो नथिंग इतना अच्छा है वो लाइक एक फैमिली है एक बाप माँ तीन बच्चे और फिर एक्सटेंड होते हैं किस तरह एंड इट कीप्स शिफ्टिंग बिटवीन जब वो पैदा हुए थे टिल नाउ दे आर 35 40 45 और उनकी जिंदगी फिर उनके बच्चे हैं द वे इट्स वेरी वेल वेरी वेरी गुड ये दो देखे मैंने उसका 2 सीजन देखा मैंने देन आई फिर कुछ फिल्में देख ली पढ़ लिया यू नो कुछ क्रिएटिव होता है बात कर रहे हैं कुछ हम डेवलप कर रहे हैं प्रॉपर्टीज तो मीटिंग करते हैं हम लोग जूम वूम पे अपना काम हम कर लेते हैं मीटिंग करके इस तरह आप बैठे हैं तो बेसिकली इसी तरह हल्का फुल्का थोड़ा एक्सरसाइज कर ली तो है नहीं तो घर पे हल्की सी कर ली तो या बेसिकली वही हमारा क्वारंटाइन खाने में जा रहे हाँ हाँ मेरा भी थोड़ा हल्का सा थोड़ा पेट निकल गया अभी थोड़ा सा 4 दिन में 2 किलो बढ़ जाते फिर इतना खाना खाते हाँ अभी वो चक्कर वही है ना कि बैठे बैठे मूवमेंट भी कम होता है ना तो उससे भी मेरा भी है थोड़ा मेरा भी पेट थोड़ा सा बढ़ गया एक इंच डेढ़ इंच तो आई हैव टू नाउ गो बैक टू इट नाउ होपफुली कैन डू समथिंग बट हाँ बट आप लोग का ये जो आप लोग गए थे अभी फॉर एग्जाम्पल कोविड में जाते हैं पैनिक हो जाते हैं कई लोग यू नो हालांकि द सो कॉल्ड फेटलिटी रेट इज अबाउट 2% 5-3% व्हाटएवर लेकिन बहुत पैनिक हो जाते हैं लोग एंड बट आप लोगों को क्या अंदर लगा जब आप लोग सब इसमें चले गए थे अच्छा आप लोग जो काम करते हो आपको पता है कि हमारा तो पीपीई किट ना पर्सनल प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट वो भी कुछ सही नहीं होते हैं अब हम देखते हैं कि दूसरी कंट्रीज में हमने देखा है कि वो बहुत ज्यादा
प्रोटेक्टिव इक्विपमेंट जो होते हैं उनके और इवन द पेशेंट फॉर दैट मैटर. यहाँ तो यार हम चक्कर क्या है ना, हम लोगों का यार वी स्पेंड 1.5% ऑफ आवर इकोनॉमी ऑन हेल्थ केयर. वो फैसिलिटीज डॉक्टर बेचारे करना चाहते हैं, डॉक्टर्स वॉन्ट टू डू, आई नो बिकॉज यू नो. एंड मेरे कुछ डॉक्टर दोस्त अमेरिका में भी है, बोला यार इंडिया वी लव टू कम एंड सर्व इन इंडिया बट हमको सपोर्ट नहीं मिलता है सिस्टम का. एंड हम करना चाहते हैं कि भाई यू नो लोगों के लिए एक सर्विस करें, किसी तरह इम्प्रूव करें कुछ चीजों को, बट बजट ही नहीं है. हमारे हॉस्पिटल बेचारे ऐसे ही रखे हुए चल रहे हैं. दैट्स अ सैड पार्ट. मुझे भी थोड़ा लगता है कि वी नीड टू बहुत 1.5% क्या होता है यार, मतलब खासतौर से ऐसी कंट्री में जहाँ इतनी गरीबी है. धारावी में कौन काम करते हैं आपने बोला? I work in Sion Hospital is near Dharavi only. नजदीक है, नजदीक है. तो आप एक ही हो शरद? और no, yeah, I'm from Sion only. I'm from Sion. Sion Hospital में सर पूरा धारावी का population आता है. हाँ वही वही तो वही ना यार. अभी नो हम लोग को लोग पूछते हैं कि मैं देखता हूँ इंटरनेट पे लोग, oh God lockdown blues, oh lockdown में आप क्या. अरे मैंने बोला क्या यार, मतलब मेरा दिमाग नहीं चलता है यार. आप अपार्टमेंट में बैठे हो, 2 बेडरूम 3 बेडरूम बालकनी है, खड़े हो, फिर आप बोलते हो यार, और फिर बड़ा आसान है बोलना, व्हाट्स द बिग डील. आप एक अपार्टमेंट में हो, खाना खा रहे हो, राशन है आपके पास, तो आपके एसी चल रहा है घर में, आपको प्रॉब्लम क्या है? मतलब आई डोंट इवन अंडरस्टैंड व्हाट द प्रॉब्लम. प्रॉब्लम तो उसको है जो जो धारावी की जगह में एक कमरे में 8 लोग बैठे हैं, 10 लोग बैठे हैं. And it's very easy to say stay home. I don't mean stay home. You try staying in a room without windows. You know, bina basically khidki ke ek room mein 8 log 2 ghante nahi baithte. Washroom bhi nahi rehte. And social distancing is a myth there. Are wo abhi na ek bathroom mein 100 log ja rahe hain wahan pe. You know. Yeah. Ye bolna bada aasan hota hai na. I always laugh. I said like, give me a break, yaar. Jo you know balcony mein khade hoke bolte hain very good. Are but kya hai aap? You are 2% of the population. Hamara to आप गांव में जाएंगे, वही एक घर में, छोटे घर में इतने लोग रह रहे हैं, कैसे रह रहे हैं? दैट्स यू कांट, इट्स नॉट प्रैक्टिकल इन इंडिया के सोशल डिस्टेंसिंग. और दैट्स व्हाई मैंने आपसे पूछा कि अब जब खुलेगा क्या सोशल, वी डोंट इवन हैव प्रोटेक्टिव थिंग्स राइट. मास्क अफोर्ड नहीं कर सकते कई लोग, यू नो कहाँ घड़ी घड़ी वॉश करते रहेंगे, उनको खाने के प्रॉब्लम है वो वॉश करें. तो वही है कि डॉक्टर्स एक हद तक एक पॉइंट तक बोल सकते हैं, बट प्रैक्टिकल नहीं. Also, sir, in our country, the ratio of doctors and patients is a bit more, I mean, less. So, because of this, like our duty hours are extended and we have to work more as compared to other, I mean, doctors of other countries, from other countries. So, we have to spend more time in PPE, we can't eat, we can't drink, we can't go to washroom. So, those are the added problems which we face, apart from the infrastructure. I think किसी का जो है स्पीकर ऑन है तो वो क्या है, फीडबैक आ रहा है, तो आप बात कर रहे हैं, आप लोगों को भी ऐसे आ रहा है फीडबैक? हाँ, तो किसी का स्पीकर लाउड होगा, तो आई थिंक बिकॉज ऑफ दैट इट्स कमिंग. एनीवे, तो अभी तो ये जो क्वारंटीन में आप लोग रहते हैं, लाइक आई सेड, आप लोगों को हार्ड हिट हुआ था कि आराम से निकल गया? बिकॉज़ सम पीपल को बहुत ज्यादा हो जाता है रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम. सर इट डिपेंड्स कि हाउ मच वी आर एक्सपोज्ड टू द वायरल लोड ड्यूरिंग आवर पीरियड इन कोविड ड्यूटीज. सो बेसिकली एज द फ्रंट लाइनर आई एम एन एनेस्थेटिस्ट, सो आई नीड टू गो एंड इंट्यूबेट द पेशेंट. सो बेसिकली बिफोर वी पुट द पेशेंट ऑन वेंटिलेटर, you intubate the patient, and during that period we are really exposed much more on exposure is very much high, and so, it also depends on whether your respiratory system is involved or not, like yes you are having a pneumonia or you are having a like mujhe problem hai, like mujhe asthma hai, so I know that I'm more susceptible mujhe, yes. Because I have asthma, so it's more easy for me to get it. I think you know what, I think Sharad ka speaker loud hai because of that, because it keeps on shifting to Sharad because when the sound abhi kam ho gaya, ab nahi aa raha hai.
देयर इज नो या तो आप लोग में से किसी को सर टॉकिंग अबाउट ओवर ड्यूटी सॉरी व्हेन आई वाज पोस्टेड आई मीन वी ऑल वर एप्रिहेंसिव बट देन I mean, while doing the duties, there are small things like, you know, even mental health is so important among healthcare workers. And there are so many patients who are so anxious. So being a psychiatry resident, I think focusing on mental health is also a very, very important thing. And I always make sure to talk to my patients and at least talk something else, like just not COVID, because it's... you know, just to put them at ease and ask them if they are talking to their family members or what they will do after getting discharged. So, yeah, something else. So, नहीं वो बहुत सही बात है आपने कही क्योंकि आदमी वैसे ही mentally एकदम panic state में होता है और फिर उसके लिए कि आप किस तरह से बहुत एक्चुअली सही बात है बिकॉज एंड कई बार डॉक्टर्स खुद नॉट साइकाइट्रिस्ट जो डॉक्टर होते हैं वो भी जनरली उसकी जहन को हटाने के लिए कभी कभी दे टॉक लाइक दिस मेरा जो दोस्त है वही बोल रहे थे कि वी जस्ट टॉक अबाउट कौन सा सीरियल कौन सा गाना है सम गॉसिप अबाउट सम फिल्म पीपल बोला कीप्स द माइंड अवे फ्रॉम दैट टेंशन जिसमें होते हैं वो लोग Like binge watching movies or whatever I have to do off duty. So, so I had a question for you actually from a entertainment industry point of view. How did आपको कैसा लगा था जब suddenly पता चला कि lockdown आ गया है? For us it was like we have to just keep on working. हमारे लिए कुछ लोगों का तो नहीं नहीं बाकी लोगों के लिए तो देखिए. So specifically आपके आपको कैसा लगा था? नहीं देखिए ऑनेस्टली स्पीकिंग जब मैंने देखा कि दूसरों को कितनी तकलीफ होने वाली है तो हमारी तो कुछ तकलीफ है ही नहीं यार हम क्या बोल रहे हैं मतलब हम ठीक है आपको खाना है आपका घर है आप प्रोटेक्टेड है रह रहे हो तो फिक्र अपनी नहीं होती है हमको फिक्र दूसरों की होती है कि यार अभी उनका क्या होगा उनको हम उनके लिए हम क्या कर सकते हैं बिकॉज आप घर बैठे बैठे इतना ही कर सकते हो तो आप You know, अभी कई लेकिन सिटीजन ने बहुत अच्छा काम किया दे रीच्ड आउट और रिलीफ वर्क जो सिटीजन लेवल पे हुआ ना गवर्नमेंट से बहुत ज्यादा हुआ जो लोकल लोग हैं उन्होंने जिस तरह से खाना खिलाया लोगों को राशन पहुंचाए और तो हम भी कनेक्टेड थे तो अब ये ठीक है एक बार अच्छी है कि इंटरनेट बैंकिंग है तो यू कैन कीप ट्रांसफरिंग फंड्स एंड सेंडिंग इट कि जहां कुछ आप कर सकते हैं अपने तो आई थिंक यू नो तो वही टेंशन मुझे कुछ नहीं था यार मुझे खाली लगा कि जो इफेक्ट होगा इमीडिएट लेवल जो है ग्राउंड लेवल पे जो होते हैं वर्कर्स यू नो उनको होता है कि भाई काम बंद हो गया तो घर पे खाना बंद हो गया राशन बंद हो गया तो मेरे लिए फर्स्ट फिकर वो थी नॉट सो मच मैं क्या करूंगा ओके ठीक है मैं काम करूंगा 3 महीने ओके तो लोग जो बोलते हैं कि आई डोंट थिंक मतलब बहुत वो छोटी सोच होगी अगर आप अपने बारे में सोचे मेरी पोजीशन आई मीन हम जैसे लोग जो भी हैं जो अपार्टमेंट में रह लेते हैं जिनके पास इतनी सेविंग है कि आप सर्वाइव कर लेंगे कुछ नहीं तो 6 महीने तो इजीली कर लेंगे लेकिन जो बेचारा वो रोज की कमा के खाता है उसका प्रॉब्लम है सो आई थिंक वी हैव टू बी अवेयर एंड सिंपैथेटिक टू दैट एंड सी कि हम किस तरह क्या कर सकते हैं सो या फॉर मी इट वाज दैट दैट्स अ वेरी रिस्पांसिबल थिंकिंग सर एक्चुअली नो नॉट एवरी थिंग्स लाइक जो अपने पास से अगर आप अपने से नीचे देखोगे तो आप 1000 times शुक्र करोगे अपने से ऊपर देखोगे तो आप कंप्लेन करते रहोगे मेरे पास ये नहीं है मेरे पास वो नहीं है तो नीचे देखते रहो तो शुक्र करते रहोगे घर पे थे यार डैडी मेरे डैडी की तबीयत खराब है तो उनका जरा प्रोस्टेट का प्रॉब्लम है एंड हार्ट का प्रॉब्लम है तो आई जस्ट टुक अ चांस एंड आई वेंट एंड मेट हिम उनको मिल लिया फिर मम्मी को फिर वीडियो पे हम बातें करते हैं सबसे बाकी घर पे हमने प्रेस कर ली और वो बना ली खीर खुरमा बना लिया घर पे और कुछ जहाँ कनेक्ट करना था कुछ लोगों तक पहुंचा दिया उनको भी मतलब उनकी भी थोड़ा हो जाए
तो या तो आई थिंक दैट वाज द बेस्ट वे टू डू इट. और क्या करते हैं बाकी तो वैसे हम जाके मिल लेते हैं हमारे घर में नॉर्मली हर साल एक ईद की एक पार्टी रखते हैं हम तो वो काफी लोग आते हैं वो वही होता है कि अभी इस साल तो इनफैक्ट ऋषि कपूर साहब इरफान खान दे बोथ यूज्ड टू कम फॉर माय ईद पार्टी आई रिमेम्बर लास्ट दो तीन साल पहले एंड बोलते बहुत बार ऋषि कपूर साहब फोन पे कभी बात करता था क्या बोला कब हो रही ईद का पार्टी मुझे आना है ही लव फूड तो बहुत शौकीन दिखाने तो मुझे याद है एक बार वो खाने में तो बहुत अच्छा लगा उनको तो किचन में गए बोला किसने बनाया खाना तो सबको 5000 रुपीस उन्होंने बांट दिए बोला यार बहुत अच्छा लगा खाना तो या तो या थोड़ी ईद से हमारी ये यादें एंड या इंडस्ट्री में दो जो लॉस हुए अच्छे जो आर्टिस्ट थे बैक टू बैक सो दैट वाज फॉर अस आल्सो क्वाइट अ सैड थिंग तो या तो ईद वाज लोकी था हमने लोकी की सब्जी बनाई और खा ली यही तो याद रहेगी हमेशा के लिए ईद इन कोविड हाँ सर वैसे अगला धमाल हमको कब देखने को मिलने वाला है या आई थिंक बोला वो चक्कर के हाँ वो थोड़ा आप मेरे ख्याल से प्रैक्टिकली स्पीकिंग 2021 मतलब नेक्स्ट ईयर ही आएगा उससे पहले आई थिंक ही इज मेकिंग सम अदर फिल्म इंदर कुमार जो हमारे डायरेक्टर हैं सो आई थिंक 2021 में ये धमाल का टोटल धमाल का अभी क्या बनाएंगे पता नहीं क्या धमाल होगा वो बिकॉज फर्स्ट वाज धमाल देन वाज डबल धमाल देन वाज टोटल धमाल अभी पता नहीं कैसे धमाल करेंगे फाइनल धमाल क्या करेंगे तो धमाल की बात आई है तो मुझे एक हाइपोथेटिकल क्वेश्चन पूछना है आपको लाइक उसमें जैसे आप ट्रेजर हंट पे निकलते हो लाइक आदि वाज योर पार्टनर सो अगर लाइफ में समझो अभी आपको कोई ट्रेजर है और आपको उसको मतलब वो ले जाना है उसके लिए तो आप ऐसे कौन से दो पार्टनर चूज करोगे बॉलीवुड से लाइक उनके साथ आप जाके वो ट्रेजर लेना चाहोगे एंड सपोज देयर इज नो कोविड सो यू ऑल कैन गो हां मैं समझ गया तो एक तो आई थिंक वो हमारा काम भी करता है संजय मिश्रा वो बड़ा मजे का आदमी है तो वो है एंड आई थिंक अनदर पर्सन इंटरेस्टिंग वुड बी शाहरुख बिकॉज शाहरुख जो है वो टेक्नोलॉजिकली भी और बहुत वो इंटरेस्टेड चीजों में नॉलेज भी अच्छी होती है आई थिंक इट्स गुड फन तो ये दो लोग वुड बी क्वाइट इंटरेस्टिंग सर धमाल में से आपका फेवरेट डायलॉग क्या था मेरे डायलॉग बहुत कम थे यार मेरे पास था हाँ वो दो तीन अच्छे थे एक्चुअली के कहाँ तक पढ़े हो 10 बजे तक 10 बजे तक खुलता है 9 बजे स्कूल खुला 1 घंटे में प्रिंसिपल साहब समझ गया मैं घंटा कुछ पढ़ सकता हूँ तो आई थिंक वो फनी लाइन थी काफी और आई थिंक वो भी पता नहीं ऐसे सिचुएशन में हमेशा आगे कैसे आ जाता हूँ तो वो भी काफी फनी लाइन थी तो वो भी अच्छी लाइन थी उसकी और बाकी तो कॉमन थी वो सो प्राउड ऑफ यू मम्मा और बीच में काफी वो तेंदुआ कितना बड़ा हुआ है ऑटोमेटिक एंड फर्स्ट वाली मुझे फर्स्ट वाली बहुत अच्छी लगी थी फर्स्ट वाली वाज एपिक सर इट वाज एपिक या वो एकदम नेचुरल थी उसमें हमको इम्प्रोवाइज करने का भी मौका मिला था बिकॉज उसमें कम लोग थे सिर्फ संजय दा तो हम 4 लोग थे सेकंड वाले में फिर वो 2 लड़कियां आ गई फिर 2 और कैरेक्टर्स आ गए और थर्ड में और लोग बढ़ गए तो बहुत टाइट रखना पड़ा हमको ज्यादा इम्प्रोवाइज नहीं कर पाए बिकॉज स्क्रिप्ट के नहीं तो बहुत लंबी हो जाती बट फर्स्ट वाले में हमने बहुत मजा किया वो फर्स्ट टाइम कैरेक्टर्स को डेवलप कर रहे थे किस तरह से कौन क्या बोलेगा उसमें भी यू नो तो मुझे याद है भी कई चीजें थी कि उसमें वो आदि भागता है मोटरसाइकिल तरफ और बोलता है बैठ मानो बैठ और वो बोल रहा है मोटरसाइकिल बैठ तो मैं भाग के उधर जमीन और रोड पे बैठ जाता हूँ उधर नहीं मोटरसाइकिल पे बैठ तो मोटरसाइकिल बैठते तो मैं साइड कार में बैठता हूँ
और बैठ के वो इम्प्रोवाइज हो गया, तो मैं बोला यार वो चला रहा है बाइक, तो वो साइड कार में बैठ के बोलता हूँ मेरा हैंडल नहीं, मैं चलाऊंगा। तो ये छोटी छोटी चीज थी के, और वो बहुत फनी था, उसमें लाइन वो लड़की होती है बोली आइए मैं आप लोगों को छोड़ देती हूँ, हमको ये पार है जो हमको छोड़ दोगी, तो मतलब ये अजीब अजीब कुछ फनी लाइन थी उसमें। एंड हाँ आई थिंक वो मुझे काफी याद है। और वो जो माँ बोलती है पिज्जा निकाल के, वो बोलती है कि तुम्हारी बहन है, मुझे पता नहीं था कि हमारी एक बहन भी है और उसको कैंसर भी है। बहुत फनी था एक्चुअली कैरेक्टर अभी। और जब घोड़ा घास खा लेगा ना, जब घास उग जाएगी तो घोड़ा वापस आ जाएगा, तो घोड़ा वापस आ जाएगा। सर अगर आप डॉक्टर का रोल प्ले किया रहेगा तो आपको कौन सा लाइक विच स्पेशलिस्ट वुड यू लव टू एनएक्ट इन? यार डॉक्टर तो वैसे ही यार वो यार लाइक गॉड हैंड ऑन अर्थ, जो मैं बोलता हूँ कि भाई ऊपर वाले का एक हाथ होते हैं वो इस दुनिया में, तो किसी भी लेवल पे आप किसी को हेल्प कर सकें, आई थिंक इट्स एक बहुत बड़ा कार्य होता है मेरे हिसाब से, कि आप किसी के जीवन में बदलाव ला सकते हैं और उसके जीवन को एक तरीके से बचा सके, हम बोलते हैं ठीक है जो बिलीव करते हैं परमात्मा में, तो बोलेंगे ठीक है वो तो जीवन वही देता है, लेकिन जरिया बनते हैं ना लोग के, तो कई कोई आप किसी नौकरी करते हैं तो पैसा कमाने के लिए कोई आपका जरिया बनता है कि उसके जरिए आपको आप पैसे कमा रहे हैं, या हर चीज का एक जरिया होता है, तो वैसे ही डॉक्टर है वो इस जीवन को बचाने का एक जरिया बन जाता है। आई थिंक सर बहुत बड़ी एक गिफ्ट होती है कि कोई डॉक्टर बन सके, आई थिंक फॉर मी इट्स नोबलेस्ट ऑफ प्रोफेशन, लेकिन कभी कभी वो बहुत कमर्शियल हो जाता है कुछ, यू नो कि तो वो भी अफसोस होता है कभी, बिकॉज कुछ लोग जो होते हैं कि नहीं हमको खिदमत करनी है, हमको हमारा वही है कि ऑब्जेक्टिव कि मैं सबसे अच्छा डॉक्टर कैसे बन जाऊं, और एक होता है कुछ लोग सोचते हैं कि मैं सबसे अमीर डॉक्टर कैसे बन जाऊं, तो वो सोच में फर्क होता है, बट अभी भी हैं कई लोग ऐसे। एंड आई थिंक यंगस्टर्स जब होते हैं उन लोग में ज्यादा स्पिरिट होता है कि नहीं हमको हमारा नोबल प्रोफेशन है, हमको हमारे काम में बेस्ट करना है, फिर बाकी वो फिर शादी हो गई बच्चे हो गए फिर बोलते हैं मेरा बंगला लेना है मेरी गाड़ी लेना है। पहले भी दिक्कत आती थी, अभी भी दिक्कतें आएगी, तो ऐसा पहले थोड़ा अच्छा लगा, 7 दिन छुट्टी मिलेगा, क्वारंटाइन मिलेगा, फिर वापस काम करोगे, इतना कुछ फर्क नहीं पड़ा, बट पॉइंट इंपॉर्टेंट पॉइंट ये है कि आई वुड लाइक पीपल टू सी अस नॉट एज नेक्स्ट टू गॉड बट जस्ट एज ह्यूमन हु आर लर्निंग एन आर्ट एंड हु वांट अप्रिसिएशन नथिंग मोर, सो इट्स लाइक वी डोंट वांट टू बी नोन एज गॉड और नेक्स्ट टू गॉड। नहीं नहीं तो सही बोला ना आपने कि लेकिन वी लिव इन द फियर, नहीं वी लिव इन द फियर कि एट सम पॉइंट वी विल बी हिट, या समथिंग विल बी डन, हैपेंस अ लॉट इन द इमरजेंसी सेटअप, स्पेशली लाइक इन अ हॉस्पिटल लाइक सायन व्हिच इज सराउंडेड बाय धारावी और समवेयर एल्स, पीपल डू कम इन अ रेज। Hours, and then you get that kind of a treatment from somebody else is not fun. मतलब कोई randomly somebody. Why I'm saying this point is because this is a fact for almost everyone here. We work for literally 36 hours straight, and yes, after that, yes. It's pretty much normal that we will get angry at something unreasonable or something stupid. It is very much normal, and we might say something that can hurt someone. But then that is because of the situation. It doesn't really mean. But then no one really understands that. They see us next to God and they're like, "Tum aise kaise bol sakte ho?" And that creates a ruckus. हाँ वो नहीं समझते हैं भाई लोग, आप देखो अब दैट्स द पॉइंट ना, कि भाई टीचर स्टूडेंट को समझता है, स्टूडेंट टीचर को नहीं समझ पाएगा, इसीलिए वो टीचर है। तो जब आप डॉक्टर होगे ना तो
पेशेंट आपको नहीं समझ पाएगा कि आप किस चीज से गुजर रहे हो, या आप पर टीचर हो, या टीचर घर पे क्या देख रहा है, उसके को प्रॉब्लम है, उसका फादर का कैंसर है, उसकी वाइफ का कुछ प्रॉब्लम है, अब वो घर के 10,000 प्रॉब्लम लेके क्लासरूम में आता है तो उसको तो वो प्रॉब्लम भूलने पड़ते हैं ना, बट कहीं ना कहीं वो रहते हैं तो वो स्ट्रेस में होता है, तो ऑब्वियसली कभी कभी यू नो, बट लेकिन उसको स्टूडेंट के स्ट्रेस लेने पड़ते हैं, स्टूडेंट का क्या है और स्टूडेंट नहीं समझ पाते हैं, इसीलिए आपके प्रोफेशन में भी डॉक्टर्स जो होते हैं कि यू नो आप भी एक बहुत सी चीजें लेके चल रहे हो, फिजिकल स्ट्रेस, मेंटल स्ट्रेस, तो बट उसमें वही है कि यू हैव टू कंट्रोल मोर देन द पेशेंट, बिकॉज पेशेंट नहीं समझ पाएगा, यू हैव टू keep that and I suppose that's part of the profession, you know. I think you know overall humko hamari society mein empathy badhane ki zarurat hai. Agar hum as a patient main samajh sakti hu ki doctor kis cheez se guzar raha hai, aur as a doctor agar wo zyada samjhenge ki patient ya uske relatives kis cheez se guzar rahe hain, to jo violence hai ye apne aap thoda sa kam ho jayega. Definitely ye threat to zarur hai, chahe aap resident level pe Sion KM Nial JJ hospitals mein aap kaam kar rahe hain, ya even aapke agar private setup hai, जो वायलेंस जो बढ़ गया है वो अनफॉर्चुनेटली इट्स लाइक ऑल ओवर द सोसाइटी, तो वो कम करना भी एक तरह से लाइक यू नो मिस्टर जाफरी सेड दैट वी हैव टू मे बी लाइक टेक द फर्स्ट स्टैंड एज वेल एंड यू नो बाय मॉडलिंग एंड इफ यू नो वी ट्रेन आवरसेल्व्स टू बी कामर मे बी दैट्स आल्सो गोना हेल्प नॉट टू से दैट द ओनस इज नॉट ऑन द पब्लिक और द एजुकेशन सिस्टम आल्सो बट या सो फार सो गुड. I think we've taken a lot of your time, Mr. Jaffrey. So at this point, if you know, I would want to just invite the heroes to say a couple of quick one-liners before you go, for yourself, for your family, for the people out there, or for Mr. Jaffrey, and then we'll end with a special message from Mr. Jaffrey. Last question? Yeah. Okay, go ahead. If he doesn't mind, I don't mind. Yeah, fine. Javed sir, I have one question. You have anchored many award functions, and you have one award function was there in New York, where Michael Jackson came, and he was awarded there. So, what was your memory with that? Like, you talked with him, and उधर चक्कर ही है, उधर दो बहुत बड़े शख्स उस पर्टिकुलर प्रोग्राम नटराज अवार्ड का न्यूयॉर्क में था, और ये था 1992-93 में आई थिंक प्रॉब्ली 92-93, और उसमें एक और था बहुत, मतलब मेरे लिए मैं बहुत बड़ा फैन हूँ, एंड्रू लॉयड वेबर जो है वो आई थिंक वन ऑफ द ग्रेटेस्ट म्यूजिक कंपोजर्स ऑफ दिस सेंचुरी है, उन्होंने बहुत बड़े बड़े प्लेस किए, जीसस क्राइस्ट सुपरस्टार, ये कैट्स, फैंटम ऑफ द ऑपरा, तो मैं बहुत बड़ा फैन हूँ, और जब वो शो में आए तो लोगों को पता ही नहीं कौन है एंड्रू लॉयड वेबर, मैं तो ह्यूज फैन, और मुझे पूरा याद था, तो मैं जब मिला बैक स्टेज उनको, मैंने कहा सर आपका वो उसमें वो गाना, तो उसको लगा हाँ यार ये जानता है मेरा काम, बाकी लोग कोई पहचान ही रहा, तो वो था. फिर माइकल जैक्सन बाद में आए तो वो बैक स्टेज नहीं मिल पाए, तो मैं स्टेज पे था तो उनको अवार्ड दिया जा रहा था, तो जब वो स्टेज पे आए तो मैंने अनाउंस किया, और जब अनाउंस करने से पहले उनको आई थिंक 10-15 मिनट वो बैठे हुए थे ऑडियंस में, एंड जो मैं कर रहा था स्टेज पे तो उन्होंने देखा ऑब्वियसली, फिर मैंने उनको अनाउंस किया अपने तरीके से जो ही लिखा था मैंने, एंड फिर वो आए, स्पीच दी, तो स्टेज पे कोई लोग ज्यादा थे नहीं, तो जस्ट मी एंड माइकल थे, और एक हिंदुजा के कोई फैमिली के बड़े थे जो उनके दोस्त थे माइकल, तो उन्होंने बुलाया था, तो वो दूर खड़े थे, तो माइकल मेरे बाजू में ही खड़े थे, तो स्पीच दी खत्म करके फिर मुझे बोला कि यू आर डूइंग अ ग्रेट जॉब, मैंने बोला थैंक यू सर, बिग फैन, तो मिले मिले, फिर मैंने बोला यार मौका नहीं छोड़ना, मैंने बोला सर जब भी पालो, मैंने बोला सर कैन आई गिव यू हग, तो बोला श्योर, फिर आके वो गले वाले मिले, मैंने बोला बिकॉज मैं भी बिग फैन ऑफ हिज, आई वाज बिग फैन ऑफ हिज, सो या सो दैट वाज अ लिटिल मोमेंट, एंड वो याद रहेगा हमेशा ऑब्वियसली. Yeah, I liked him. A performer to fantastic, but I liked him even as a human being. With the eccentric, everybody has a, you know, जो creative लोग होते हैं ना, कहीं ना कहीं कुछ eccentricity होती है उनमें, जो बहुत level पे, और फिर वो बहुत अकेलापन भी होता है, because जब आप उस level पे पहुंच जाते हैं, तो बहुत अकेलापन हो जाता है वहाँ पे ऊपर, you know, it's very lonely at the top जो हम कहते हैं, तो हो जाते हैं कुछ लोग, but I think he was a good guy, जो भी मैंने और, काफी कंट्रोवर्सीज थी, बट आई डोंट बिलीव इन दैट, आई थिंक ही वाज अ गुड गाय, एंड सो या
आई थिंक अभी तक आई हैवंट सीन अभी तक तो कोई उस लेवल का परफॉर्मर आया नहीं. सो या ओके सो वी आर रियली रनिंग आउट ऑफ टाइम. सो क्विक वन लाइन फ्रॉम ईच वन ऑफ यू बिफोर आई लेट यू गाइस गो. Okay, I'm just going to invite people at random. Shaina, you can leave online and say your goodbye and say your message. I would like to say stay home, stay safe. All right, Adesh, you go. I like to say everyone's doing really great. Keep doing, and sir, if possible, try making a movie on medicals. Yay. I would love to actually, but I will make a movie. I will keep the message serious, but I will make... It'll have to be funny because it has to be funny. That is the core. It has to be funny. Yeah, it has to be funny. But you have the undercurrent serious. लेकिन उसी में funny होता है because जहाँ जो होता ना कि Charlie Chaplin को आप ले लो. Charlie Chaplin का जो basic foundation बहुत serious है. तो बहुत serious है मतलब एक आदमी मर रहा है यार. वो तो मरने में ही वो भाग रहा है. वो ऊपर से comedy हो रही है. But undercurrent जो है ना. So something like that. मैं I think yeah doctorों पे हालांकि उसने बनाई थी वो मुन्ना भाई थोड़े एक लेवल पे. वंडरफुल. सो ऑल ऑफ अस आर गोइंग टू बी कंसल्टेंट्स ऑन दैट मूवी स्क्रिप्ट एंड वी आर गोइंग टू गेट क्रेडिट एंड ऑल ऑफ दैट. बराबर ना? क्रेडिट आपको क्रेडिट भी मिलेगा कैश भी मिलेगा. चलो ठीक है. ओके शरद, अ क्विक वन लाइन टू से गुडबाय. I would like to say thanks to sir and to this I would like to say that be cautious but don't be upset. We are all in together in this and we will fight this. Mehak. So I would just like to say all of you all are doing a great job. Please continue. And yes, sir, please, if you again feature a Boogie Woogie show, I want to be in it with you. Please. I'll keep a special doctor. Yes, hopefully. Yeah, you should go on the net and tell Pogo India and say like, please bring back Takeshi's Castle with Javed Jaffri. Done. Akshay, quick goodbye. Thank you, sir. And ek baar aapse personally bhi milna chahoga, apart from this discussion. Hopefully, inshallah. Yeah. Pakka, pakka. Sometime maybe she'll organize a meeting after the lockdown. We'll do something with doctors. Yeah. We will definitely look into that. That would be really nice. It's just that because of the COVID pandemic and social distancing, so instead of getting the stars to you guys like in a big group, we thought that a small intimate one-on-one chat would be better, and then you guys can have a relationship for lifelong. Who knows? We'll have a relationship for lifelong. Isne psychiatrist ne bolta kya kya bahut kuch bol diya. Aur ke piche ka curtain bhi bada ekdam phool wool wala curtain rukshe lage piche wala. All right, Disha, quick goodbye. Stay home, stay safe, and each and every individual, irrespective of whatever occupation they belong to, they are contributing in this, because remember, this started because of a single person, so each person staying at home makes a lot of difference. And thank you so much, sir. I'm a huge fan of your work, and thank you so much, ma'am, for this opportunity. Thank you. Sagar, but go. आपको एक बात बोलूं सबको, stay home, stay safe, और वो ही मैंने आपको बताया. Practically, you have to give another line which says, how can you stay safe but not being home because it's not practical. Dharavi mein aap dekho na, yaar kahan se baithega wo? So you have to actually give solutions. Very easy to say, stay home, stay safe. But it's not practical to stay home, stay safe in a lot of situations, especially in Bombay, jo slums hain aur wahan, to wo kahan kamre ke andar 10 log rahenge. So you have to give solutions to say, okay, aap agar bahar aate hain, to stay like this. You know, stay home is not practical in a city like Bombay. Especially in the slums, in the apartments, fine. So it is like we have to keep hand washing and we have to maintain the social distance. Hand washing bhi wo theek hai, distance rakho jitna ho sake, mask pehen lo. I think mask what I've been reading, ke mask is a deterrent, ek had tak it helps, you know, especially if you can, because of direct contact mein hota hai. And, but good, aap log theek hai, sabka ho gaya.
थैंक यू सो मच सर फॉर हम सबका हो गया। अब आपकी बारी है, हमें बहुत अच्छा सा लाइवली रिफ्रेशिंग मैसेज देके आप भेजिए, चाहे ताकि ये बच्चे वापस जाके अच्छा सा काम करें और बहुत सारे लोगों को ठीक कर दें। नहीं बिल्कुल, आप जितने आप जो बीमार और क्वारंटीन में जो हैं आप लोग निकले, और दिल से दुआ है मेरी यार आप लोग, जो मैंने बोल भी दिया इंटरव्यू में कि आप लोग खुदा का एक हाथ हो इस धरती पर, और आप ये जो ऐसे हाथों की बहुत जरूरत है इस दुनिया में, बिकॉज और मेरे हिसाब से सबसे नोबल प्रोफेशन, मैं बोल भी चुका हूँ, तो अगर आप लोग जहाँ जा रहे हैं मेरी तो जो भी है दुआ है, और एक एक, एक आपके लिए वेल विशेज है, दुआ बहुत बड़ी चीज होती है कि यू नो जो आप लोगों को मिलती है जब आप लोग इलाज करते हो लोगों का, आई थिंक जो दुआएं भी आपको मिलती हैं बहुत मिलती हैं, और वो दुआएं बहुत आगे जाती हैं, तो आई थिंक इट्स मेरी तरफ से बहुत बहुत धन्यवाद शुक्रिया जो आप लोग काम कर रहे हैं ऑन एन इंडिविजुअल लेवल एज अ ह्यूमन बीइंग एज एन इंडियन, मैं यही कह सकता हूँ कि बहुत बहुत आप लोगों का शुक्रिया, और आप लोगों की कोशिश जो है वो नाकाम ना हो, और वो जो आई थिंक वो बहुत अच्छा शेर है बच्चन साहब के, हरिवर्ष बच्चन साहब ने लिखा था कि वो लहरों से डर कर नौका पार नहीं होती, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती, तो वो बड़ा अच्छा, वो बड़ी अच्छी कविता थी वो, याद है थोड़ी बहुत, नन्नी चींटी जब दाना लेकर चलती है, चढ़ती दीवारों पर सोमवार फिसलती है, मन का विश्वास रगों में साहस भरता है, चढ़कर गिरना गिरकर चढ़ना ना अखड़ता है, आखिर उसकी मेहनत बेकार नहीं होती, कोशिश करने वालों की हार नहीं होती। फिर क्या था एक सेकंड वर्स था उसका, डुबकियां सिंधु में गोताखोर लगाता है, जा जाकर खाली हाथ लौट कर आता है, मिलते नहीं सहज ही मोती गहरे पानी में, बढ़ता दुगना उत्साह इसी हैरानी में, मुट्ठी उसकी खाली हर बार नहीं होती, कोशिश करने वालों की हार। अब उसके बाद आई थिंक वही कहा कि असफलता एक चुनौती है, स्वीकार करो, क्या कमी रह गई देखो और सुधार करो, ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन, विच इज एप्लीकेबल टूडे ऑल्सो, आप लोग जो फेस कर रहे हैं जो एक्सपेरिमेंट्स हो रहे हैं कि किस तरह से हम सॉल्व करें इस प्रॉब्लम को, तो असफलता एक चुनौती है, स्वीकार करो, क्या कमी रह गई है देखो और सुधार करो, जब तक ना सफल हो नींद चैन की त्यागो तुम, संघर्ष का मैदान छोड़ मत भागो तुम, कुछ किए बिना ही जय जयकार नहीं होती, कोशिश करने वालों की हार नहीं। तो ये एक प्रार्थना भी है, एक धन्यवाद ये मैंने बहुत कैजुअली बोल दिया, मैंने कुछ ड्रामेटिकली नहीं बोला, बच्चन साहब ने बहुत ड्रामेटिकली बोला था, तो बट आई सेड इट वेरी कैजुअली लाइक यू नो विद मोर ऑफ, तो एनीवे बहुत प्यार बहुत दुआएं एंड थैंक यू सो मच एवरीबॉडी, एंड लाइक आपने जैसे कहा कि संभल के चलो, स्टे होम स्टे सेफ सबके लिए प्रैक्टिकल नहीं है, लेकिन अब जब बाहर रहे भी तो जिस तरह आप संभाल सकते अपने आप को, चाहे मास्क पहन के या थोड़ा डिस्टेंस रखिएगा, अब क्या डिस्टेंस यार, आप देखो ना, मैंने देखा वो अहमदाबाद में लाइन में खड़े हैं 5,000 लोग, 5 घंटे तक धूप में खड़े, 1,500 को खाना मिला बाकी वापस चले गए, तो कहां से दारू बेचने के लिए सब आ गए, थार मैं बोला ये बोला फिर वही तो इकोनॉमी चला रहे हां, अरे उसमें मैंने जोक बनाया था बोले कि बिकॉज वो बीच में दे मेड इट ऑल दिस तबलीगी जमात के ऊपर लोग दे मेड इट पॉलिटिकल बना के उसको कम्युनल बना के दे स्टार्टेड प्लेइंग पॉलिटिक्स विद दैट, तो उसके बाद मैंने जोक बनाया था बोला कि आप जब दारू के लिए खुला तो बोला वो तबलीगी जमात थी, ये तलब लगी जमात है तो इनकी जमात अलग करेगी, तो क्या है लाइन में गिर रहे बोतलें लेके हाथों में घूम रहे, तो इट वॉज रियली फनी बट या मतलब आप समझ में आया कि कितना महत्व रखता है कभी कभी, तो बोलते ना कि इनको दवा दारू की जरूरत है, बोले दवा की नहीं है दारू की जरूरत है, चलिए ठीक है, बट विश यू ऑल द बेस्ट गाइस, बहुत बहुत प्यार और दुआएं, थैंक यू सो मच, ऑल द बेस्ट टू यू टू, थैंक यू रक्षदा फॉर ऑर्गेनाइजिंग दिस, थैंक यू रक्षदा, थैंक यू मैम, थैंक यू, थैंक यू मैम, thank you very much to our heroes for joining us, and thank you very much to us for us to our star for spending so much of time and helping bring a few smiles to our young doctors' faces, in all humbleness and gratitude, here's wishing everybody best of luck in this pandemic, and hope we see you on the other side happier and healthier and wiser, and all to all the doctors, like Manav would say, mama will be so proud of you. Okay. Bye guys. Yeah. Bye sir. Bye.